अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं हूं अदनान कश्मीरी। आपको पता है, वैसे मुझे अपना इंट्रो करवाने की ज़रूरत तो नहीं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत थोड़ी सी बेहतर फ़ील हुई है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को व्लॉग दिखा दूं। आप लोग भी मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे, और उन लोगों का तो मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ जो अभी तक मुझे याद रखे हुए हैं, जो अभी तक मुझे याद कर रहे हैं। क्योंकि मैं वीडियो तो नहीं बना पा रहा, लेकिन फिर भी आप लोगों का प्यार मुझे नज़र आ रहा है। उन लोगों का मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, जो दिल से मुझे पसंद करते हैं, जो दिल से मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, देखते हैं। मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ उनका। तो अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत कुछ अच्छी फ़ील हुई, तो मैंने सोचा कि चलें आज आपको मैं व्लॉग दिखा देता हूँ। सुबह सुबह का टाइम है। ये देखें, मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। अभी देखें ये सूरज नज़र आ रहा है, तो सोचा कि आपको आज मैं व्लॉग दिखाऊँगा। इंशाल्लाह क्वालिटी वीडियोस भी आपके साथ शेयर करूँगा। आपको पता है, हमारे चैनल पे हम आपको दिखाते हैं कश्मीर की खूबसूरत खूबसूरत वादियाँ। आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं आप कश्मीर की कौन सी चीज़ों को पसंद करते हैं, आप कौन सी चीज़ देखना चाहते हैं, आप बता दें। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में शामिल कर लूँगा। ये देख लें फ्रेंड्स, मैं आज यहाँ पे खड़ा हूँ। आज मैं आप लोगों को ये सारा इधर उधर का सारा व्यू दिखाऊँगा। ये देख सकते हैं आप, मैं इस जगह पे खड़ा हूँ, देख लें। ये देख लें आप, मैं इस जगह पे खड़ा हूँ। यहाँ पे इस तरफ भी आप देख सकते हैं, ठीक है। ये देख लें, इस तरफ भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये पानी का खूबसूरत मंजर है। वीडियो को मैं यहाँ से ही शुरू करूँगा आप लोगों के साथ, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, और कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा आपको हमारा आज का व्लॉग कैसा लगा। और मैं अब वापस आ गया हूँ इंशाल्लाह अच्छी अच्छी वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर होऊंगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो देखें, ये खूबसूरत खूबसूरत मनाज़र ये आप लोगों को दिखाने के लिए मैं इधर बैठा हुआ हूँ। तो वीडियो अपनी शुरू करते हैं बिला ताख़ीर। मैं फिर आप लोगों का अगेन थैंक्स करना चाह रहा हूँ, जिन लोगों ने मुझे दिल से, अपने दिल के साथ मुझे सपोर्ट किया। और इंशाल्लाह मैं अभी आपको अच्छी से अच्छी वीडियो आप लोगों के साथ लेके आऊँगा। तब तक के लिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं, और इंशाल्लाह मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। आप मुझे बताते रहिएगा आपको कैसी वीडियो चाहिए। इंशाल्लाह मैं वो वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचाऊँगा। क्योंकि जहाँ पे मैं इस वक्त बैठा हुआ हूँ, ये देखें पानी का बहुत ज़्यादा शोर है। वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगा, आपको पता चल जाएगा कितना शोर है यहाँ पे। लेकिन मैंने कहा चले मैं आज आप लोगों से गपशप भी कर लूँ। और अपना ख्याल रखिएगा, और मुझे अपनी दुआओं में मज़ीद याद रखिएगा। आपके दिल में, आपकी दुआओं में जगह चाहता हूँ। वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अभी मैं आपको ऐसी चीज़ें दिखाने लगा हूँ जो आपने कभी भी नहीं देखी होंगी। और ये देखें, ये छोटी छोटी केव्स हैं। ये देखें, मैं थोड़ा पास जाके इसको दिखाता हूँ। ये देखें, कैमरे को जूम कर रहा हूँ, अगर हो गया तो। ये मैं कहीं बाहर नहीं, कहीं दूर नहीं, ये मैं अपने घर के पास खड़ा हूँ। ये देखें, ये चोटी है। अच्छा, ये देखें आप, मैं कैमरे को नीचे की तरफ लेके आ रहा हूँ। ये देखें आप, ये देखें कैसी खूबसूरत खूबसूरत बना हुआ है ये सब कुछ। ये पत्थर हैं, इनसे बना हुआ है। ये देख लें, ये नेचुरली है, ये किसी ने बनाया हुआ नहीं है, ये नेचुरली है। इसको आप देख सकते हैं, ये नेचुरल है। ये यहाँ से उतर नहीं सकते। ये जो छोटे छोटे पत्थर लगे हुए हैं ना, ये नेचुरल है। और ये देखो, ये एक छोटी सी गेम।
अब मैं आपको उधर की तरफ लेके जाता हूँ। ये देखें, ये देखें, ये खूबसूरत चोटियाँ हैं। यहाँ पे मैं आपको जो ख़ास चीज़ है मैं वो दिखाता हूँ। यहाँ पे देखें, इर्द गिर्द पहाड़ हैं और ये दरमियान में देखें ये पानी है, खूबसूरत पानी का मंजर है। ये इस तरफ देखें, ये पहाड़ है, ये इस तरफ भी देखें, ये पहाड़ है। पहाड़ों के दरमियान है ना जो ये पानी है। ये इस तरफ का भी व्यू देख लें आप लोग। इधर ग्रीनरी है, इधर इस तरफ पहाड़ है। वैसे यहाँ पे पानी का बहुत ज़्यादा शोर है और देखें यहाँ पे कुदरत का शाकार करिश्मा देखें आप। ये देखें, ऐसी खूबसूरती, ऐसा व्यू आपने कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा होगा। ये देखें, इस तरफ देखें, ये देखें पहाड़ है, ठीक है, ये पानी है खूबसूरत। ये देखो इधर का खूबसूरत मंदिर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, कश्मीर की खूबसूरती की सबसे बड़ी वजह ये पहाड़ है। ये इर्द गिर्द पहाड़, ये खूबसूरत नदी नाले आबशारें, ये देखें। अब ये खुद देखें आप, कैसा खूबसूरत मंजर है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।